ए पकड़ा बंद कर In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. ये ब्लॉग का स्टार्ट तो मैंने यहीं पर किया, लेकिन डेस्टिनेशन का नाम विनर है। लेकिन मेरे एक दोस्त स्कूल फ्रेंड गीत दड़वी के एक फार्म हाउस बोल सकते हैं, उसका घर बोल सकते हैं, यहाँ पर है और वहीं पर हम इंजॉय करना है। लेकिन मैं कल आना चाहिए था यहाँ पर सभी के साथ, पर मैं अकेला इसलिए आया क्योंकि मैं किसी काम में अटक गया था और कल का पूरा दिन मैं शाम के 7:30 बजे फ्री हुआ और उसके बाद भी एक नाइट ट्रैक था नाम का, पर उधर गया था। फिर उसके बाद रात को सोया नहीं, वीडियो अपलोड किया, वो गोवा का सेकंड ब्लॉग 25th एनिवर्सरी वाला वो वीडियो अपलोड किया और फिर सोया जैसे तैसे 4:30 को उठ कर ट्रेन पकड़ कर अभी इधर विनहेरे पहुँच गया। और जैसे ही विनहेरे पहुँचा तो बारिश स्टार्ट। ऐसी भी फ़िलहाल तो चल रहा है कंडीशन। तो अभी विनहेरे के लिए स्टेशन पे आ गए हो, अभी बाहर जाऊँगा जैसी बारिश रुकेगा। गीत आया मुझे लेने के लिए, फिर गीत में और मुझे लेकर उसके फार्म हाउस पे जाएगा। और थैंक्स उस काम को जो कल ही मेरा पूरा हो गया, वरना आज भी इनको ज्वाइन नहीं कर पाता। और मेरा काफ़ी मन रहता है, कभी भी मेरे दोस्त कोई प्लान बनाते मुझे इंक्लूड कर और मैं जाऊँ ना तो फिर मुझे काफ़ी बुरा लगता। सो आना अच्छा लगा मुझे, भले अभी 1-2 काम रह गया है मेरा, पर ठीक है चलता। In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. अभी मुझे इधर आए सिर्फ एक आधा घंटा हुआ रहेगा हार्डली, और आधे घंटे में मैंने फ़िशिंग भी कर ली, खा भी लिया और फ्रेश भी हो गया। फ्रेश होकर लाइक चेंज भी कर लिया। फ़िशिंग मैंने लाइक एक ही फ़िश पकड़ा मैंने खुद से, वो वीडियो आप देख ही लोगे। और एक तो वो जो ऐसे लेके मैं खड़ा था वो मैंने नहीं पकड़ा था, वो ये ऐसे पकड़ा था, खाली ऐसे ही सोचा कि उसको एक इंट्रो बना दूंगा या फिर स्टार्टिंग में डाल दूंगा या फिर फ़िशिंग। चलो अभी आगे का प्लान सीन कैसा पता है, लाइक
अभी हम लोग शायद पूल में जाएंगे या फिर पता नहीं, फिशिंग कंटिन्यू की तो की है, फिर लाइक पूल में जाएंगे। एंजॉय तो करना है दोस्त, अभी इतना दूर आए। लाइक अभी फिशिंग कर रहे थे हम लोग, और ये जो आप शायद पीछे देख सकते हो, हाँ, तो ये पिकॉक है। तो मैं लाइक ऐसा बोल सकता हूँ कि लाइफ में पहली बार, लाइक बड़े एज में पहली बार पिकॉक देख रहा हूँ, मतलब तो पहली बार पिकॉक देख रहा हूँ एकदम नज़दीक से, इतने नज़दीक से। और ये एक्सपीरियंस आपको ऐसे ही गाँव इलाके में मिलेगा। फ़िशिंग जो मैंने किया, हम लोग ने पूरे लाइक जितने भी लोग थे 8 मछलियाँ पकड़े, उसमें से 4 मैंने पकड़े। पता नहीं कैसे ये स्किल आ गया, पर देसी लाइक पता नहीं, अच्छा है, खुद की तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ, पर मज़ा आया यार। और ये जो पीछे ना यहाँ पर सब हैंड्स, लाइक सही एक्सपीरियंस मिल रहा है यहाँ पर। अभी हम लोग खाएंगे, फिर पता नहीं पूल में जाएंगे या फिर थोड़ा नीचे का पार्ट एक्सप्लोर करेंगे, पता नहीं, पर पहले खाना, पेट पूजा। खा भी के हम लोग का कब का हो गया था, हम लोग कब से पूल में ही इंजॉय कर रहे थे। एक्चुअली फिर हम लोग नीचे गए थे वो पिकॉक वगैरह देखने के लिए, लाइक नीचे एक्सप्लोर करने गए थे हम लोग। शायद पता नहीं मेरा आवाज़ आ रहा है कि नहीं, है बारिश काफ़ी ज़ोर से, तो मेरा पता नहीं आवाज़ आ रहा है कि नहीं, पर फिलहाल हम लोग पूल में इंजॉय कर रहे हैं। उसका भी वीडियो आपको दिखाई दूँगा, ऐसा ही नहीं दिखाऊँगा। हमारा जो प्लान था दोपहर को बाहर निकल के घूमने का, वो पूरे तरह से चौपट हो गया। वैसी भी एनर्जी नहीं थी बॉडी में, लाइक बाहर निकले और घूमे भी, पर उसके लिए हम लोग अभी खाए भी, पर लेटे पड़े थे। सोचे बारिश अभी रुकेगा, पर बारिश रुकने का नाम नहीं लिया। और लाइक वही कि बारिश रुका नहीं, और शायद अगर मेरा आँख ब्लिंक होते रहेंगे तो मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया ट्रैवलिंग के समय। लाइक आँख में कुछ कचरा चला गया था, पता नहीं मेरा आवाज़ ऑडियोबल हो कि नहीं मैं। और लेकिन जो पीछे है, हम लोग वहाँ मैगी बना रहे, लाइक वो मैम हमको बना के दे रहे थे यहाँ के जो केयर टेकर है, पर हम लोग सोचे कि वो लाइक उस पर बनाए, वो चूल्हा रहता है उस पर बनाए। लाइक मैं तो थोड़ा हेल्प कर रहा हूँ, मैं पूरा नहीं बना रहा हूँ, मेरे दोस्त लोग बना रहे पूरा, पर मैं हेल्प कर रहा हूँ, ब्लॉग भी कर रहा हूँ। तो मज़ा आ रहा है जो भी कर रहे हैं, इधर नया एक्सपीरियंस मिल रहा है। हर लाइक फिशिंग किया, ये नया एक्सपीरियंस मिल रहा है। घूम रहे फिर रहे, घूमना फिरना रह गया है बस, इसके अंदर इतना कुछ घूमने जैसा, देखने जैसा अलग एक्सपीरियंस। कल का दिन अगर मिला तो घूमेंगे, क्योंकि कल का शायद लास्ट हो। बारिश है, उसके बावजूद हम लोग निकले नहीं। अभी हम लोग निकले तो यहाँ पर हम लोग है एक माउंटेन के इधर, और पीछे तबेला, और पीछे मेरे दोस्त लोग खड़े मेरे लिए वेट कर रहे, तो चलो निकलते। ब्लॉग तो एंड नहीं करूँगा, क्योंकि कल मैंने को कंटिन्यू करना है। मैंने ऐसा एक विनहेरे का 1 और 2 पार्ट ऐसा नहीं बनाना है, लाइक विनहेरे का एक ही पार्ट होगा। और कैसा ना, अगर ये आवाज़ अगर अभी कुछ आपको आती रहेगी तो बाहर से आ रही है। मेरे दोस्त बहुत इंजॉय करने के मूड में है, इसलिए ज़ोर से गाना लगाया। और लाइक मेरे को थोड़ा तबियत ठीक नहीं लग रहा है, इसलिए शायद मैं सो जाऊँगा। मैं इस रूम में अकेला हूँ फिलहाल तो, और लाइक मैं इधर ही सोने वाला हूँ, और लोग सब लाइक अलग अलग रूम में सोने वाले, ऐसा सीन है फिलहाल तो। और लाइक हम लोग मैच देख रहे थे, इंडिया जीत रही है भाई, लाइक 128 पे 9 विकेट है वेस्ट इंडीज़ के, और अपना तो अलग ही स्किन है, तो अपन आराम से जीत रहे हैं। अच्छा लगा, दुनिया अच्छा खेले, वापस नहीं आज नहीं खेलते तो शायद
जो मैच की बात कर रहा था, मैच देखते देखते समय हम लोग ने खाना खा लिया, खा तो लिया, अभी चिल कर रहे, लाइक वही नाचेंगे विचेंगे, थोड़ा एंजॉय करेंगे। बस वो पार्ट तो डाल नहीं सकता क्योंकि अंधेरे क्या व्लॉग, मेरा DSLR तो है नहीं कि जो शूट करके आपके सामने डाल दूँ। और आज का दिन खत्म होते और कल शायद मैंने सोचा है सुबह जल्दी उठूँ क्योंकि कल दोपहर की ट्रेन पकड़ के वापस जाना। सोचा तो हूँ कि कल सुबह जल्दी उठूँ और कुछ एक्सप्लोर कर पाऊँ, अगर कर पाया तो आपके लिए और मेनली मेरे लिए भी एक्सप्लोर करना में काफ़ी मज़ा आता है, लेकिन नींद के बाद में भी पूरी हो सकती है। गुड मॉर्निंग फ्रॉम विनहेरे। लाइक अभी का आज का जो मॉर्निंग था सबसे बेस्ट मॉर्निंग बोलूँगा, लाइक मेरा कोई सी भी ट्रिप। और बेस्ट मॉर्निंग इसलिए क्योंकि मुझे उठते ही लाइक खिड़की, वो प्लान नहीं था, लाइक अनप्लान था, रियली अनप्लान। लाइक मैं उठा बेड से, खोला मैंने खिड़की, इधर लिया, ये शॉट लिया तो पिकॉक वहीं पर ये जो मेरी आँख लाल लग रही थी कि वो शायद नींद कंप्लीट नहीं हुआ मेरा, इसलिए आँख लाल हो गया, पता नहीं क्यों। तो अभी हम लोग क्या सोच रहे हैं कि अभी मैंने ब्रश कर लिया, फ्रेश तो ऑलमोस्ट हो ही गया हूँ, अभी बस नहाना तो बाद में नहा लूँगा। पर बाद में अभी क्या, नीचे जाएंगे, नीचे शायद वो इधर से नीचे सीढ़ियाँ है काफ़ी, वो नीचे एक्सप्लोर करेंगे, शायद जंगल टाइप है। हम लोग अभी यहाँ के जो ये फॉरेस्ट एरिया, जंगल एक्सप्लोर कर रहे हैं। जिस बारिश से बच रहे थे वो हमारे पीछे ही भाग रहा है यार। थोड़ा हो गया पर तो भी बारिश की वजह से अभी अंदर जाना पड़ रहा है। इतना फोटो निकाल रहे, फोटो मस्त आया भाई। इंस्टा पे आपको समझ जाएगा कितना अच्छे हार्ड फोटोज आए। ओ अभी हम लोग जा रहे हैं नाश्ता करने को, पता नहीं अभी नाश्ते में क्या है, अंदर जाके होटल पे जाके समझेगा कि नाश्ते में क्या है। कंटिन्यूसली बारिश गिरने के कारण सब मज़ा किरकिरा होते होते हम लोग बचा रहे हर बार। जो हमारा ट्रेन का जो सीन था वो जो 3:30 तक आने वाला था, वो अभी वो 5:30 से 6 o'clock तक आएगा। 2 घंटा, 1.5 से 2 घंटा लेट। तो पता नहीं अभी और क्या करेंगे, लेकिन सोने का सोच गया तो फिर सो गया। इसलिए मैं सोच रहा था फोटो निकालने जाओ, पर बारिश गिर रही, बारिश इसलिए रुक रहा हूँ। पर वो लोग भी सो गए यार, सब थक गए, सब लेट गए। कोई फोटो निकालने, अकेले जाने का मन तो है, सोच रहा हूँ जाऊँगा तो दिख ही जाएगा ब्लॉग में, नहीं दिखेगा क्योंकि ये जो पहना हो ना, जो हमसे चले वो थोड़ा साइड से चले, ये जो एंटायर अब तो दिख रहा होगा। तो हाँ बस यही, तो ये जो है इस पर एक फ़ोटो निकालना है यार। काफ़ी अच्छा लगा सभी को, मेरे को खुद को एक अच्छा लगा इस पर फ़ोटो निकालना। अभी हम लोग हमारा आधा रास्ता पहुंच गए, लाइक रोहा को हम लोग आ गए, लेकिन मेरे दोस्त पीछे सामान लेते हुए। और लाइक अभी रोहा से हम लोग डायरेक्ट पनवेल लेगा नेक्स्ट डेस्टिनेशन, और पनवेल से हम लोग ट्रेन पकड़ के रिटर्न। तो सोचा कि यही ब्लॉग एंड कर दूँ, क्या पता बारिश इतनी हो रही है, जल्दी से एक सनसेट हो जाएगा। सो ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और थैंक यू फॉर वॉचिंग।
तिवारीचा धर्मभ्रष्ट झाला. ब्लॉग में डाल दिया तो 2 1